अगर आपके घर में तुलसी माता का वृक्ष है तो आप बेहद भाग्यशाली हैं, और यदि तुलसी जी पर कभी मंजरी आ जाए तो आप सौभाग्यशाली हैं। मंजरी जब दिखाई दे तो तुरंत निकालकर उसे भगवान के ऊपर अर्पण कर दें। फिर थोड़ी सी मंजरी लाल कपड़े में बांधकर घर के किसी कोने में रख दें। इससे घर की सारी नेगेटिव एनर्जी बाहर भाग जाएगी। थोड़ी सी मंजरी आप धन वाली जगह पर रख दें तो धन की कभी कमी नहीं आएगी। इसी मंजरी को जलाकर घर के चारों ओर आरती की